क्या आपने कभी सोचा है पक्षियों का झुंड वी शेप में ही क्यों उड़ता है और एक ऐसा पेड़ जिस पर लड़कियां उगती हैं? तो आई जानती है ऐसी माइंड ब्लोइंग फैक्ट। नंबर 3, बोआ कंस्ट्रक्टर स्नेक एक ऐसी प्रजाति है जिसकी एज लगभग 40 साल तक होती है। ये दुनिया के सबसे लंबे सांपों में से एक है। नंबर 2, बर्ड्स यानी पक्षी वी शेप में क्यों उड़ते हैं? हालांकि इस पर साइंटिस्ट ने काफी रिसर्च की बट इसकी कोई वजह न मिली। कुछ लोग कहते हैं उड़ान भरते समय हवा को काटना आसान होता है जिससे इनमें एनर्जी बचती है। नंबर 1, नेरीफन ट्री यानी पेड़ जिस पर लड़कियों के सेब के फल लगती है। दरअसल इसे हिमाचल के जंगलों में देखा जा सकता है। और ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल फैक्ट्स मंदिर को सब्सक्राइब जरूर करना दोस्तों।